क्या नाम है? सविता देवी। सविता देवी। कहाँ से आई हैं? गरखा से आए हैं। गरखा से। क्या दिक्कत है? दर्द है। कहाँ दर्द है? गर्दन में दर्द है, पीठ में दर्द है, कमर में दर्द है। अच्छा, गर्दन और पीठ में और बैक पेन है, हाँ। है ना? कितने दिनों से ये सब दर्द है? 7 साल। 7 साल से दर्द है। तो इससे पहले किसी डॉक्टर से नहीं दिखाई हैं? दिखाए थे लेकिन ठीक नहीं हुआ। डॉक्टर ने क्या बताया था? डॉक्टर ने बताए थे कि सर्वाइकल हो गया है। सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हो गया है। हाँ, ठीक है। यही बताए थे। तो बोले थे कि बेल्ट उल्ट लगाना पड़ेगा और दवाई वाई खाइए, ठीक हो जाएगा। तो दवाई चला और सुई हुई सब चला, लेकिन ठीक नहीं हुआ। ठीक नहीं हुआ। ठीक है। तो मतलब गर्दन दर्द के साथ चक्कर भी आते हैं? हाँ, चक्कर भी आते हैं और मुंह भी सूखता होगा? हाँ। अच्छा, ठीक है। सर में दर्द? हाँ। सर में दर्द होता है। बैक पेन कब होता है? मतलब सोकर उठती हैं तब कि एनी टाइम बैक पेन रहता है? कबो कबो तो हमेशा रहता है, कबो कबो सो के उठने के बाद हो अच्छा। जाता है। पीठ में जो दर्द बता रही हैं वो जलन भी होता है क्या? ऐसा लगता हो कि मतलब? नहीं, जलन नहीं होता है, झिनझिनाता है। झिनझिनी होता है? हाथ में झिनझिनी जाता है क्या? हाथ पैर अच्छा। ये सब में झिनझिना। अच्छा, तो एक कैरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट है और हड्डियों को बचाकर प्रॉब्लम को ठीक किया जाता है बिना दवाई और बिना सुई या बिना सर्जरी के। तो लेटिए, एक बार देखते हैं। देखिए, सांस लो, छोड़ो, छोड़ दो, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ दो, सांस लो, छोड़ दो। सांस लो, छोड़ो, लेग बढ़ाओ, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, एक बार और, छोड़ो।